हेलो दोस्तों, मैं सौम्य आप सभी को स्वागत करता है और एक नया वीडियो के साथ। आज हम देखेंगे एक मोटर का बेरिंग से आवाज़ आ रहा था। अभी हम लोग उस बेरिंग को चेंज करेंगे, दोनों साइड बेरिंग चेंज करेंगे। अभी हम उसको खोल रहा है, मोटर का डी साइड का कवर खोल रहा है, बेरिंग कवर खोल रहा है। कवर खोलने के बाद उसका उसका अंदर आएगा बेरिंग, आप लोग को दिखाएंगे। मैं बेरिंग खोलकर नया बेरिंग लगाएंगे। बेरिंग हीटर से गर्म करके हम लोग लगा रहे हैं। कितना डिग्री टेम्परेचर से गर्म कर रहा है और कैसे लगाता है, इसका प्रोसीजर कैसे होता है, मैं आप लोग को दिखाता है। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, नीचे दिया है बेल को दबा दीजिए। चलिए, यह अभी कवर निकाल दिया, अभी बाहर निकाल रहा है कवर। ध्यान दीजिए, थोड़ा आराम से निकालिए, क्योंकि नीचे गिर जाएगा तो फिर टूट जाएगा। फिर बेरिंग को हाइड्रोलिक जैक से निकालेंगे। इनको एक एक साइड निकालेंगे और लगाएंगे, उसके बाद दूसरा साइड जाएंगे। ये पहला डी साइड हम लोग कर देते हैं। डी साइड का बेरिंग अभी निकालने के बाद बेरिंग लगाएंगे। बेरिंग लगाकर उसके बाद जाकर एनडी साइड का फैन खोलेंगे और बेरिंग निकालेंगे। चलिए, अभी हाइड्रोलिक जैक लगाकर थोड़ा सा मार रहा है। देखिए, ये थ्री लेग पुलर वो लगाया, थोड़ा सा जैक किया है तो आ गया बेरिंग, और बेरिंग निकालेंगे। अब अभी तुरंत सफ़ा करके इसको थोड़ा एमएल मार के सफ़ा करके लगा देंगे। बेरिंग भी हिट करके लगाएंगे हम लोग। चलिए, देखिए, ध्यान दीजिए कि मोटर का रोटर और स्टार्टर दोनों का अंदर जो गैप होता है उसके अंदर टच नहीं होना चाहिए। ज़्यादा टच होने से चलेगा, लेकिन थोड़ा घिसक नहीं जाना चाहिए, लेकिन क्योंकि फिर वाइंडिंग में कुछ दिक्कत आ जाएगा तो फिर प्रॉब्लम होगा। अभी हम लोग लगा दिया, जो खोल दिया है। अभी बेरिंग, नया वाला बेरिंग हीटर में डाल दिया। अभी टेम्परेचर सेट कर दिया है, उसमें 110 120 तक डाल दिया है हम लोग बेरिंग टेम्परेचर। चलिए, ये अभी बेरिंग टेम्परेचर अभी ऑन किया, टेम्परेचर हो गया। अभी ला कर लगाएंगे। देखिए, लगाने से हमेशा याद रखिए कि बेरिंग लगाने से पहले बेरिंग के पीछे में जो कवर था उसको सफाई करके लगाना चाहिए, क्योंकि बहुत लोग ऐसा गलती कर देता है कि बेरिंग लगा दिया होता है, उससे पहले कवर नहीं लगाया होता, फिर बेरिंग निकाल करके वह दोबारा गर्म करके लगाता है। आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिए, उसी वक्त थोड़ा ध्यान दे देने से अच्छा होता है। ठीक है, उसका आउटर रेस को उसका कवर से लगा देता है। लगा कर बेरिंग को ग्रीसिंग करके उसको आउटर रेस लगा देंगे। उसका जो कवर है, बेरिंग का मोटर का कवर थोड़ा पूरा लगा देंगे उसके अंदर। ये आउटर रेस नॉर्मल फिट में जाएगा, इंटरफेरेंस नहीं है कि क्लियरेंस भी नहीं है, वो पूरा नॉर्मल फिट में जाएगा, 0 फिट में जाएगा। ये आराम से मारिए उसको, जैसे कि बेरिंग का अंदर से कुछ स्पॉट नहीं आना चाहिए। मोटर का पार्ट्स में भी कुछ भी चेक कर लीजिए आप लोग को। मोटर का पार्ट्स में कुछ भी क्रैक और कुछ भी नहीं आना चाहिए, क्योंकि फिर मोटर का वाइब्रेशन बढ़ेगा। अभी तो और थोड़ा अंदर दे देंगे उसको। थोड़ा सा और लगा कर उसमें अभी देखिए, हम लोग को ऐसे कि 2 वायर लगाया है अंदर पे, क्योंकि उसका सेंटर में लाना चाहिए ना, इसीलिए हम लोग 2 वायर लगाया डायगोनली
लगा दिया। 4 बोल्ट लगता है उसमें, इस कवर में। 2 वायर डायगोनल लगा दिया है। 2 वायर लगाने से पहले मोटर को ऐसा ही कवर जो है उसी डायरेक्शन में रखिए, पूरा ऊपर वाला दिशा ऊपर वाला को रखिए। और ऊपर वाला दिशा कैसे पता चलेगा कि ऊपर में है, उसका ग्रीस निपल है, इसलिए ऐसे पता चलेगा ऊपर वाला दिशा। आप लोग का हिसाब से ग्रीस निपल जैसा है ऐसे लगाइए, ऐसे डाल दीजिए। और पीछे वाला जो कवर है उसको पूरा बेरिंग का साइड चिपक कर रखिए, क्योंकि ये पीछे नहीं जाना चाहिए जब हम लोग बोल्ट लगाएंगे। अभी उसका जो कवर है, कवर लगाएंगे। आगे वाला जो कवर है, आगे वाला कवर अभी लगाएंगे। आगे वाला कवर को अभी लगाएंगे। ये कवर को साफ करके रखा है, फिर भी थोड़ा ग्रीस आगे में थोड़ा डाल दीजिए ये, और बाद में ग्रीस करने का ज़रूरत नहीं होगा। आप लोग ग्रीस डालिए। EP2 और EP3 का ग्रीस भी डाल सकते हैं, आप लोग का मोटर का रिक्वायरमेंट देखकर आप लोग डाल सकते हैं। हम लोग का EP2 का रिक्वायरमेंट है, हम लोग EP2 डाल रहे हैं। देखिए हम लोग अभी बेरिंग का कवर लगा रहा है। देखिए जैसे था अभी हम लोग ऐसे लगा रहा है, लगाकर उसका बोल्ट दो जो होल बाकी है उसमें बोल्ट घुसाकर टाइट करेंगे, ताकि उसका सेंटर आ जाए, होल का सीधा आ जाना चाहिए। थोड़ा जो वायर है वायर को थोड़ा आगे की तरह खींच कर रखना चाहिए, क्योंकि जो कवर है थोड़ा इस तरफ रहेगा। अभी नहीं जा रहा है तो थोड़ा दिक्कत आ रहा है। अभी थोड़ा स्क्रू ड्राइवर और स्ट्रेट वाला चीज़ थोड़ा उसका होल थोड़ा घूम गया होगा शायद, होल थोड़ा घूम गया होगा शायद। और नीचे वाला भी जो कवर है, कवर का बोल्ट लगा देना चाहिए। तो अभी थोड़ा थोड़ा पकड़ गया, क्योंकि जो मेन जो बड़ा वाला कवर था उसको थोड़ा आगे दिया ना, इसलिए ये थोड़ा पकड़ दिया। अभी वायर को खींच लेते हैं दूसरा साइड से, और उसमें लगा दीजिए, चारों तरफ बोल्ट लगा देंगे। जो वायर लगा रहे हैं हम लोग, वो वायर पीछे में थोड़ा एल जैसा कर दीजिए। पीछे में एल जैसा करके उसको पकड़ के रखिए, थोड़ा खींच के रखिए, थोड़ा सा खींच के रखिए, ज़्यादा नहीं, जैसे कि वायर बाहर मत आ जाना, इसीलिए ऐसे खाली रखना चाहिए। कल 2 बोल्ट लग गया होगा तो वायर खींच के निकाल देना चाहिए। अभी पूरा बोल्ट लगाकर थोड़ा सा शाफ्ट को ऊपर उठा कर रख के 4 बोल्ट टाइट करना चाहिए। जो मेन 4 बोल्ट है, मोटर कवर का जो मेन 4 बोल्ट है ना, अभी जो टाइट कर रहे हैं हम लोग, जो काला वाला बोल्ट, उसको थोड़ा टाइट करने से पहले मोटर को थोड़ा ऊपर उठा कर रखिए, क्योंकि मोटर का स्टार्टर का जो गैप है, वो गैप मोटर थोड़ा नीचे बैठ गया होगा। अभी थोड़ा उठाएंगे तो पूरा आराम चला जाएगा, नहीं तो फिर उसका ग्रुप पूरा ख़राब हो जाएगा टाइट करने से। ठीक है, वो ड्राइव साइड का काम हो गया। अभी नॉन ड्राइव साइड का जो फैन कवर खोल दिया है। अभी उसका फैन का सर्कल पे हम लोग निकाल रहे हैं। फैन का सर्कल भी निकल जाएगा तो फैन को फिर निकालेंगे, उसके बाद बेरिंग निकालेंगे हम लोग। देखिए अभी सर्कल निकालने तो थोड़ा रस्ट पकड़ के अभी हम लोग पैनल लगा दिया है उसमें। अभी हम लोग सर्कल निकालेंगे, उसका सर्कल निकालेंगे। सर्कल निकाल दिया है हम लोग उसका। चलिए अभी फैन को मार्क कर निकालेंगे। अभी ये सील उसका फैन, देखिए ऐसे ऐसे थोड़ा चीज़र लगा कर मारिए, नहीं तो फिर उसका जुगाड़ बना कर आप लोग निकालिए। हम लोग का निकल गया ऐसे चीज़र लगा कर। आप लोग का नहीं निकलता है तो आप लोग उसका जुगाड़ बनाइए, उसका जुगाड़ बनाकर
निकालिए, नहीं तो एक एक फैन में भी होल देता है बीच में, और उस तरफ आप लोग पुलर लगा कर भी खींच सकते हैं। और हम लोग का ऐसे चेजल मार कर खोल गया, हम लोग का कोई जुगाड़ लगाने के लिए नहीं पड़ा। हम लोग अभी फैन निकाल दिया ऐसे से मार कर। अभी उसका की निकाल देता है, मैं की निकाल देता है। की के बाद दूसरा जो बेरिंग का सील है वो वो बार को निकल गया। उसको भी हम लोग ऐसे पकड़ देते हैं। उसका की निकल गया, देखिए उसका। अभी उसका सील जो है, सील तो निकल गया है। ये वो तो सील का कवर पहले निकाल दिया, वो सील जो है वो अंदर में है। अभी उसका बोल्ट निकालेंगे। चलिए उसका थोड़ा बस पोंछ लेते हैं। थोड़ा ग्रीस वगैरह लगा हुआ था, पोंछ लिया है। अभी उसका बोल्ट खोलेंगे। अभी मेन बोल्ट खोल दिया है, एंडी साइड का मेन बोल्ट खोल दिया, और बेरिंग कैचअप बोल्ट का बोल्ट खोल रहा है। वो 4 बोल्ट है और वो भी 4 बोल्ट हम लोग खोल दिया है। देखिए बेरिंग पूरा ड्राई है, उसका अंदर शायद लुब्रिकेशन ज़्यादा दिन हुआ नहीं था, इसलिए वो बेरिंग नहीं जा रहा था। चलिए ठीक है, हम लोग भी बेरिंग चेंज कर लेते हैं, अच्छा होगा। बेरिंग भी चेंज कर लेंगे। ठीक है, उसका बेरिंग का कवर भी निकाल दिया है हम लोग। बेरिंग का कवर खोल दिया है, और चारों बोल्ट भी खोल दिया है। अभी अभी उसी वक्त हाथ से भी घुमाने से भी पता चल जाता है कि क्या पूरा आवाज़ आ रहा था। अभी थोड़ा थोड़ा आवाज़ आ रहा है, लेकिन वो एक साइड का बेरिंग चेंज हो गया ना, इसलिए थोड़ा कम आ रहा है। अब चलिए इंडी साइड में एक सर्कल क्लिप को भी निकाल देते हैं हम लोग। चलिए ये वाला भी सर्कल क्लिप निकाल देते हैं हम लोग। ये एक सर्कल क्लिप है। चलिए सर्कल क्लिप को भी निकाल दिया है। अभी बेरिंग का कवर निकालेंगे। बेरिंग का कवर निकालेंगे अभी, उसके बाद बेरिंग निकालेंगे, फिर बेरिंग लगाएंगे। देखिए ये अभी देखिए थोड़ा थोड़ा मार रहा है ऊपर से, और ये कवर थोड़ा थोड़ा आगे आ रहा है। ये गैप हो रहा है, हिल रहा है अभी कवर। अभी वो जाएगा, निकलेगा उस तरफ से। बोल्ट तो खोल दिया है, अंदर का सबका बोल्ट खोल दिया है। ये खाली खाली कवर निकालेगा, बेरिंग निकालेगा और बेरिंग डालेंगे, और उसको लगाएंगे, मोटर को लेकर लगाएंगे पोजीशन में। वही काम बचा हुआ है हम लोग का। देखिए बेरिंग बेरिंग का निकालने के लिए हम लोग जुगाड़ बना रहा है। जुगाड़ मतलब क्या, एक लंबा वाला सा रॉड चाहिए था हम लोग को, और बेरिंग का कवर ऐसे हम लोग खोल दिया है, और बेरिंग अभी निकालेंगे। यह 3 लेग पुलर जो था ड्राइव साइड में था, उसको अभी एंडी साइड में भी लगाएंगे।
हाइड्रोलिक जैक्स को थोड़ा सेंटर कर लेना चाहिए, क्योंकि नहीं तो फिर ये वो टेपर हो जाएगा। टेपर होने से वो झटका लेगा, इसलिए थोड़ा उसको सेंटर कर देते हैं हम लोग। और निकल गया है, बेरिंग निकल गया है आगे तरफ हाइड्रोलिक जैक लगाने के बाद। बेरिंग पूरा बाहर आ गया। ये बेरिंग में आ गया, और उसका पीछे वाला भी कवर भी इसके साथ निकल देना चाहिए। बेरिंग निकल गया, और पीछे वाला कवर जो है और कवर को भी लेकर सफाई करके नया लगाना चाहिए। और स्टार्टर और रोटर में जो पड़ा हुआ है कचरा उसको भी साफ करना चाहिए। एक बार बेरिंग लगा दिया, बेरिंग गर्म कर दिया, अंदर लगा रहा है और थोड़ा नहीं गया है। अभी और एक बार टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा बढ़ाया, चलिए अभी फिर भी नहीं गया। थोड़ा सा और साफ कर लेता है। अभी बेरिंग लगा दिया है हम लोग, ज़्यादा टेम्परेचर करके 130 तक टेम्परेचर बढ़ाकर बेरिंग लगा दिया है। उसका सर्कल भी लगा दिया, और लुब्रिकेशन करके उसका अभी कवर लगाएंगे। जैसे बेरिंग का कवर अभी लेकर लगाएंगे हम लोग। जिस डायरेक्शन में कवर लगना चाहिए उसी डायरेक्शन में हम लोग उसका कैचअप प्लेट लगाएंगे। चलिए अभी लगा वायर को घुसा लिया है, अभी कवर लगाएंगे हम लोग। कवर को अच्छी तरफ से पकड़ के रखना चाहिए। थोड़ा टेपर जाएगा तो फिर नहीं जाएगा। थोड़ा सा स्ट्रेट करके पहले पकड़ दीजिए, उसके बाद 1-2 हैमर से वो थोड़ा अंदर जाएगा। तो मैलेट हैमर यूज करिए तो अच्छा होगा। मैलेट हैमर से हम लोग थोड़ा थोड़ा मारते हैं, वो अंदर जाता है। देखिए जा रहा है आराम से। आप लोग ऐसे तरफ से मारिए, मैलेट हैमर से ऊपर नीचे करके मारिए। 1-2 हैमर चला जाएगा तो थोड़ा सा है। गया है अंदर, थोड़ा कर गया। देखिए उसका अंदर थोड़ा सा जाने से, और उसका बोल्ट भी लगा देते हैं। उनको इसको एक सपोर्ट मिलना चाहिए। 2 साइड डायगोनल भी लगा दीजिए, 2 साइड 2 बोल्ट लगा दीजिए, थोड़ा उसको सपोर्ट मिलेगा आगे जाने के लिए। और भी मारना नहीं पड़ेगा, वो ऑटोमेटिक आगे चला जाएगा। थोड़ा सा मारेंगे तो अच्छा होगा। थोड़ा सा मार के आगे जाना चाहिए, तो नहीं तो फिर कहाँ से फंस जाएगा। तो थोड़ा सा हैमरिंग कर देने से अच्छा होगा। ठीक है, टाइट कर लिया है अभी पूरा तो नहीं, पूरा चाल मिला दिया है उसका पूरा। जितना भी था उतना चाल मिला दिया है। चलिए ये हम लोग एक मेजरमेंट रखा था, ये है उसका मेजरमेंट माप लिया है कितना जाना चाहिए। अभी गया है ठीक। उसका अभी कवर कैचअप पर लगा रहे हैं हम लोग। कैचअप पर लगा कर टाइट होने के बाद मैं आप लोग को दिखाऊंगी। ये अभी देखिए कैचअप प्लेट को पूरा मार देने के बाद अच्छे से अंदर
उसके बाद जाकर लगाइए बोल्ट, केचप पेट का बोल्ट। और ये बोल्ट को भी पूरा सही से टाइट करिए, पूरा लास्ट तक टाइट करिए, इसका अंदर गैप नहीं रखना चाहिए। और जो जॉइंट में हो सकता है तो आप लोग का मोटर बाहर है, तो बारिश का अंदर आता है तो थोड़ा आनाबंड वगैरह लगा दीजिए, तो जॉइंट में थोड़ा अच्छा होगा, अच्छा रहेगा। मोटर के अंदर पानी नहीं जाएगा, वाइंडिंग में पानी नहीं जाएगा। ये हम लोग का मोटर अंदर में रहता है, इसलिए हम लोग नहीं दिया है उसका अंदर। तो आप लोग भी लगा सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, लगा देने से अच्छा है। देखिए अभी लगा दिया है बोल्ट, थोड़ा थोड़ा खींच रहा है आगे क्योंकि बोल्ट नहीं आ रहा है करना। उसको थोड़ा सा होल इधर उधर हो जाएगा, थोड़ा सा एक स्ट्रेट वाला चीज़ लेकर उसका अंदर घुसाइए, स्ट्रेट वाला चीज़ एक लेकर उसका अंदर घुसाइए। स्क्रू ड्राइवर और चेक चीज़ स्ट्रेट करके उसको लगाइए। अभी आ गया सेंटर में, अभी लग गया है, नीचे वाला एक लग गया है। देखिए सबको टाइट कर देंगे, सबको अभी टाइट कर देंगे। अभी ये टाइट कर रहे हैं मैं, देखिए उसको पूरा फुल टाइट करके थोड़ा शाफ्ट को घुमा कर चेक भी करिए कहीं पे फंस ना जाए बेरिंग। थोड़ा थोड़ा शाफ्ट को घुमा कर चेक करिए बीच बीच में। तो की लगा दिया है, अभी फैन लगाएंगे। अभी देखिए थोड़ा सा शाफ्ट में ग्रीस लगा कर लगाइए, नहीं तो ऑयल है तो ऑयल लगा देने से अच्छा है। ऑयल लगा कर शाफ्ट लगाइए। अभी मैं फैन को लगा रहा है क्योंकि फैन एक एल्युमिनियम कास्ट का एल्युमिनियम होता है, और आसान पूरा मैलेट हैमर से मार के अंदर देना चाहिए, क्योंकि फिर ये टूट जाएगा तो वो मिलना आसान नहीं है। देखिए तो आ गया है और थोड़ा सा बाकी है। मैलेट हैमर से मारेंगे, मैलेट हैमर से हम लोग मार रहे हैं। देखिए आप लोग का है पास मैलेट हैमर हो तो मैलेट हैमर से और लकड़ी से भी मार सकते हैं। अभी उसके लास्ट में उसका शॉर्ट क्लिप लगा देते हैं, उसका शॉर्ट क्लिप पे लगा देते हैं, उसका शॉर्ट क्लिप पे लगा देते हैं। थैंक यू। इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो कैसा लगा आप लोग का देखकर? थैंक यू।